नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर सुनील जीवन ज्योति क्लिनिक अमृतसर पंजाब से है। हमारे यहाँ जीवन ज्योति क्लिनिक में आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा कान से आवाज़ आना की समस्या का पक्का इलाज किया जाता है। आयुर्वेद भारत की प्राचीन चिकित्सा प्रणाली है। हमारी आयुर्वेदिक चिकित्सा प्रणाली में कान से आवाज़ आना की समस्या का सफल इलाज उपलब्ध है। हमारी आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा पुरानी से पुरानी कान से आवाज़ आना की समस्या भी बिल्कुल ठीक हो जाती है तथा दोबारा नहीं होती। हमारी आयुर्वेदिक दवाइयों का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। अब आप ऑनलाइन द्वारा घर बैठे भी दवा प्राप्त कर सकते हैं। कान से आवाज़ आना की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पाएँ, हमारा आयुर्वेदिक इलाज अपनाएं। मेरा पता जीवन ज्योति क्लिनिक 742 हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी रंजीत एवेन्यू अमृतसर पंजाब। मोबाइल 8968904612। धन्यवाद।